मैंनत को सफल कीजिए सब्सक्राइब कीजिए लाइक करना ना भूलिए बैल आइकोन को जरूर दबाएं और अलग-अलग प्लेटफॉर्म प्रोसेश जरूर करें थैंक्स पोयम दा वंडरफुल वर्ड अगर आप इमेजिन करो कि यह जो वर्ल्ड है बिना लैंग्वेज के और एक जो हुमन बीन एक लैंग्वेज बोलता है और जो भी वर्ड हम हम speak करते हैं वो हमारे thoughts को बताते हैं Read the following poem on word और यह एक poem है word के उपर Never let a thought will end die यहां पर poet बोलता है कि जो आप हैना अपने जो thought है न उसको कभी भी die मत होने दो For a want of way to say it और उसे बोल दो For English is a wonderful game English एक बोहत wonderful language है And all of you can play it और सब कोई उसे बोल सकता है All that you do is match the words और आप इतना कर सकते हो कि वो सारे जो words है न उसको match करके sentence format करो To the brightest thought in your head और उसे मिला के और जो जो सबसे अच्छा बने न वो आप अपने head में बना के और उसके बाद बोलो So that they come out clear and true और उसके बाद ही वो clear और सही बाहर आएगा And handsomely groomed and feed for many of the lovest thing have never yet been said और बहुत सरी ऐसी चीज़े होती है न वो अच्छे से नहीं बोली जाती है Word are the food and dress of thought Word जो होते हैं वो food होते हैं खाना होते हैं और dress कपड़े होते हैं thoughts के They give it body and swing और वो एक body provide करते हैं और उनको swing करते हैं And everyone logging today to hear और सभी लोग है न आप मतलब word को सुनना चाहते हैं Some fresh and beautiful things but only word can free a thought और जो word है वो आपके जो thought है उसको free करते हैं अगर बोलते हो तो आपके जो mind में जो अलग-लग thought चलते रहते हैं वो free हो जाते हैं From it present behind your eyes या वो जो word आपके eyes के पीछे छिपे होते हैं May be your mind is holding now अभी आपके जो mind है न वो बोलते की नहीं बोलना चाहिए उसे अंदर रखो उसे hold करके रखने के लिए बोलती है A marvelous new surprise और may be वो आपको surprise provide करना चाहती है